बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके नज़ले ज़ुकाम और खांसी को लेकर कुछ रेमेडीज़ शेयर करूंगी। ये रेमेडीज़ ना सिर्फ बच्चे बल्कि बड़े भी यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई नुकसान नहीं है क्योंकि जो ये रेमेडीज़ मैं शेयर करूंगी आपके साथ वो सारी नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनी हुई है। नज़ला ज़ुकाम और खांसी ना सिर्फ सर्दियों में बल्कि गर्मियों में भी बच्चों को हो जाती है, बड़ों को हो जाती है। बड़ों को जो है एलर्जी की वजह से होता है नज़ला ज़ुकाम। अगर आपको एलर्जी की वजह से नज़ला ज़ुकाम हो रहा है तो आप कोशिश करें कि आपको बार बार छींकी आती है, आपको नज़ला होता है तो कोशिश करें कि अपने पाँव को बार बार वक्फे वक्फे से धोएं और लेमन का यूज़ करें। और उसके अलावा जो अपना नाक भी धोएं और खसखस यूज़ करें। खसखस जो है नज़ले के लिए सबसे बेस्ट है। खसखस खसकाश जिसको लोग अक्सर लोग कहते हैं वो यूज़ करें नज़ले। तो आज मैं बताऊँगी कि जो ज़ाहिर मदर होती हैं उनकी रूटीन जो है डबल हो जाती है। बच्चों की केयर भी करनी पड़ती है, घर के काम भी होते हैं। तो बच्चे मेरे बीमार होते हैं तो मैं कोशिश करती हूँ उनको दवाई वगैरह दे के स्कूल भेज दूँ। तो क्योंकि उन्होंने सिर्फ 3 घंटों के लिए स्कूल जाना होता है, उसके बाद उन्होंने फिर घर आना है। तो घर बिठा के शरारतें करवाने से अच्छा उनको स्कूल भेज दिया जाए ताकि वो कुछ पढ़ लें। तो जब वो स्कूल से 12 बजे तक आए कुछ स्नैक वगैरह दे के उनको दे देती हूँ तो वो खा लेते हैं। फिर उसके बाद वो थोड़ा बहुत खेलते हैं 1-1.5 घंटा। उसके बाद हमारे खाने का टाइम हो जाता है, दोपहर के खाने का टाइम। दोपहर के खाने में जो है आज पका था दाल गोश्त की जो रेसिपी है वो मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुकी। तो दाल गोश्त का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी और ऊपर कार्ड में भी दे दूंगी, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं दाल गोश्त की रेसिपी। तो बच्चों उसके बाद मैंने उनको खाना खिला दिया था और खाना खिलाने के बाद उनके तकरीबन पढ़ने का टाइम हो जाता है। उनको पढ़ने के लिए बैठा के फिर मैंने जो है सूप उनके लिए बनाने के लिए रख दिया था। सूप जो है मैं ज़्यादातर चिकन सूप ही बनाती हूँ, लेकिन इस दफ़ा जो है उनके पापा जो है उनको चिकन वाले ने कहा कि जो मुर्गी के पाँव होते हैं उनके बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, इस दफ़ा वो यूज़ करके देखें। तो हमने मुर्गी के पाँव भी यूज़ किया और उसमें थोड़ी बहुत चिकन मैंने धो के ऐड कर ली थी। चिकन का सूप जो ये सूप होता है मेरी सासू माँ से मैंने ये रेमेडी सीखी है, वही बनाती हैं ज़्यादातर नज़ले वगैरह के लिए। अगर खांसी हो नज़ला हो तो ये यूज़ करनी चाहिए। तो मैंने क्या किया, इन दोनों को वॉश कर लिया था अच्छी तरह से। और वॉश करने के बाद मैंने इसमें 1 से 1 लीटर के करीब पानी डाला और उसके बाद मैंने इसमें डाल दी थी हल्दी, काली मिर्च का पाउडर, नमक हस्बे ज़ायका डाला था। और उसके बाद मैंने इसमें कुछ साबुत गरम मसाले डाले थे। साबुत गरम मसाले में आती है काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी और उसके बाद मैंने थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा सा अदरक डाल दिया था इसमें। और आप सबको पता है जो अदरक होता है वो जो है बहुत अच्छा होता है नज़ले वगैरह के लिए, खांसी के लिए। और काली मिर्च और हल्दी के भी आपको बहुत सबको इसके बेनिफिट्स पता हैं कि बहुत अच्छी होती है हल्दी। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो आप कच्ची हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद जो है इसको मैं पकने के लिए रख दूंगी और मीडियम फ्लेम पे आप इसको कम से कम 15 से 20 मिनट तक पकाएं और चेक करें कि आपका गोश्त गल चुका है तो आपका सूप रेडी हो जाएगा। और कोशिश करें कि आपका पानी ज़्यादा जो है कम से कम 2 से 3 कप सूप के बन जाए। आपके जो है गोश्त के पे डिपेंड करता है जो आपने चिकन डाली है कितनी है, उसी लिहाज से अपना सूप बना लें। अगर कम से 1 से 2 पीस आपने चिकन के डालें तो 1 कप काफ़ी है, बन जाएगा उसका। वो सूप बच्चों को वक्फे वक्फे से दिन में 3 दफ़ा या 4 दफ़ा जितनी दफ़ा पिला सकते हैं पिलाएं, वो बहुत उसका कोई नुकसान नहीं बल्कि फ़ायदा ही है। और उसके अलावा जो है मैं आपको कहूँगी कि हल्दी वाला दूध बच्चों को लाजमी दें। अगर कप में दूध पीना, आपके कप में दूध पीते हैं तो कप में दूध दे दें, हल्दी डाल के उसमें शहद डाल के। अगर फीडर में पीते हैं तो फीडर में हल्दी वाला दूध उनको दें, वो भी बहुत बेस्ट है बच्चों के लिए। उसके अलावा जो है मेरा ये है जोशांदा, मैं जोशांदा यूज़ करती हूँ। जोशांदा जो है हमदर्द का बहुत बेस्ट है। इसके ऊपर सारी रेमेडी लिखी हुई है। इसको कैसे बनाना है मैंने सारा नहीं, एक दफ़ा बनाते हैं हम, 2 या 3 दफ़ा बच्चों के लिए बना लेते हैं, थोड़ा सा बनाते हैं। फिर आप इसमें जो है इंग्रेडिएंट उसमें से थोड़े सारे इंग्रेडिएंट लेके थोड़ा सा जो बना लें और बच्चों को वक्त पिलाएं। और ये भी बहुत बेस्ट है इसके लिए। एक दिन में फ़र्क नहीं, एक दफ़ा पिलाने से फ़र्क नहीं पड़ता। आप कम से कम 2-3 दिन या 1 दिन या 2 दिन तो कम से कम लाजमी पिलाएं। आप देखेंगे बहुत ज़्यादा बच्चे की तबीयत जो है बेहतर हो जाएगी। तो इसके अलावा अगर आपके पास जोशांदा नहीं है तो आप क्या करें, 2 से 3 कप पानी लें, उसमें जितने भी गरम मसाले मैंने आपको पहले बताए वो सारे गरम मसाले डाल के उसको पकने के लिए रख दें। और पानी जब आधा रह जाए तो फिर वो भी आप उसमें शहद डाल के नीम गर्म करके वो भी बच्चों को पिला सकते हैं, वो भी बहुत बेस्ट होता है। तो ये थी मेरी आज की रेमेडी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।